अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं कुकिंग विद सदफ और आज मैं बनाने जा रही हूँ बीफ स्टिक बोटी। तो आइए बनाते हैं। ये मैंने 3 पाव बीफ बोटी है, जो 3 पाव गोश्त था, तो मैंने इसकी बोटियाँ कर दी हैं। और मैंने 2 टेबल स्पून सिरका लिया है, 1 टेबल स्पून अदरक लहसुन पेस्ट है, 1 टेबल स्पून कुटी लाल मिर्च, 1 टेबल स्पून चाट मसाला, हाफ टेबल स्पून गरम मसाला, 1 टीस्पून पीसी लाल मिर्च और नमक हस्बे जायका लिया है। और 2 आलू थे, इनको मैंने क्यूब में काट लिया है। थोड़ा सख्त उबाला है और क्यूब में काटा है। और 2 शिमला मिर्च क्यूब में, 2 प्याज क्यूब में और 2 अंडे हम इसमें डिप करके फ्राई करेंगे स्टिक। और स्टिक्स लिए। सबसे पहले मैंने ये पानी लिया है, मैंने 3 गिलास पानी लिया है। इसके अंदर हम ये बोटियाँ डाल देंगे। फिर इसके साथ हम इसमें विनेगर और इसके साथ हम इसमें अदरक लहसुन पेस्ट और ये जो तमाम मसाले हैं ये सब डाल देंगे। और हम इसको पकाने के लिए रख देंगे। जब ये पक जाएगी तो हम इसे फ्राई करेंगे अंडे में डिप करके और इसके स्टिक्स बनाएंगे। आप देख सकते हैं ये बोटियां हो चुकी हैं और मैंने स्टिक भी बना ली हैं। इन बोटियों को मैंने भून लिया था, जब थोड़ा पानी रह गया अब मैंने स्टिक्स बना ली हैं। ये देखें, आप इसमें कुछ भी लगा सकते हैं, देख लीजिए। सब मैंने कुछ चेंज बनाई है, किसी में 4 हैं, किसी में इस तरह है। अब हम इसको फ्राई करेंगे एक एक करके अंडे। इनको ज़्यादा पकाना नहीं है, बस अंडा बस गोल्डन हो गया। फ्राई हो रही है। ये फ्राई हो चुकी हैं, स्टिक फ्राई हो चुकी हैं। आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा, चिली गार्लिक सॉस के साथ ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।